के व्लॉग में ऐसा क्या हुआ कि हमें जाना पड़ा पलथान माता जी। तो बातें कुछ ऐसी, सुबह सबसे पहले उठकर हम दोनों चल गए जुगाड़। थोड़े बाद युवराज और हम दोनों चल दिए गाड़ी लेकर पलथान हमें जाना था पलथान माता जी हमें के लिए। तो सबसे पहले जाकर वहाँ पर हमने दोनों माता जी के दर्शन कर लिए। फिर नीचे जाकर हमने महादेव जी भगवान के दर्शन करने के बाद हम जिम लिए। जिम कराने के बाद जुगाड़ पे फिर हम चले गए घर पर शॉपिंग करने के लिए। फिर गाड़ी लेकर मैं चल दिया प्रतापगढ़ हमें जाना था सामान लेने के लिए। तो वहाँ से सामान लेकर आ गए। सामान लेकर आ रहे थे, चले गए घर पे चलाने के लिए। तो वहाँ हमने पी ली चाय और लास्ट में हमने घर पर कुछ इस प्रकार हाथ छोड़ के चलाना भी सीख लिया है। धन्यवाद। वीडियो पसंद आए तो हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।